हेलो गाइस, मैं सुमित और आप देख रहे हैं इसके भी मोबाइल टेक चैनल के माध्यम से इस वीडियो को भाई। तो आज मैं बताने जा रहा हूँ कि आप साउंड इफेक्ट लोड कैसे करेंगे। फनी साउंड इफेक्ट जैसे मनी मिराज, अंकित, जैक, अमित वाईटी, अमित FFA, सूरज रोक्सी, ये सब नहीं करते हैं जो अथी अपने। जैसे ये देखिए हमारा स्क्रीन पे जो चल रहा है वो ऐसा इफेक्ट आप कैसे डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना होगा भाई। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर उसको ओपन करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है गूगल से। ये देखिए ऐसा ओपन होगा। फिर उसके बाद यहाँ देखिए कट का निशान होगा, इस पे क्लिक करके अलाउ वाले पे क्लिक करना है। फिर यह लोडिंग लेगा। ऐप में ऐसा अगर कर रहा है तो समझिए सर्वर डाउन है। तो फिर सबसे पहले आपको गूगल ब्राउजर को ओपन करके जो मैं लिख रहा हूँ वो उसी को आपको लिखना है। जैसा मैं लिख रहा हूँ स्क्रीन पर लिख दिया हूँ। इस पे क्लिक करके फिर फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करके फिर मैं एक बार सुना कर दिखाता हूँ। और इसे लोड करना भी बहुत आसान है। यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये जो है ना, इस पे क्लिक करना है आपको। और देखिए ये जो है इस पे क्लिक करना है और डाउनलोड हो जाएगा। फिर आपको उसमें कर लेना है।